चलिए बेंगलोर से जब आए तो हमारे हाँ वही लगे कर मैंने बेंगलोर में कितना डॉक्टर से दिखाइलो? 4-5 जगह, 4-5 जगह बेंगलोर में दिखाइलो। बड़ा बड़ा हॉस्पिटल में भी दिखाया। हम मोतिहारी कॉलेज में चले जा मोतिहारी तो हम बोले मोतिहारी ना जा पहले अभी जे दिखाल थे मोतिहारी एकदम ठीक हो जाई, लेकिन एकरा के बचावे के बाहर कमाई के ना ना जाए ना कर दे ठीक नो ना कर दे ठीक। हमर नाती हमर बेटी हमर जेठ है। देखिए अभी भी टेंट थोड़ा सा ही अभी लागत है, सही लेकिन है। पहले से कितना आराम बा एकरा। एकरा हमरा को तो चीज ठीक बात है से सब घेर के चलत रहे आज तक केना चलत रहे घेर कौन करे सब तो नीचे रो डाउन को ज्यादा हुआ है। अभी ठीक लागत, अभी ठीक लागत बाबू, कितना भी ठीक लागत एकदम बहुत ज्यादा मोहतरम मानो। हाँ। लेकिन तोरा एकरा बाद